इसकी निचली साइड पे ये है एरिया, ये जो आपको नज़र आ रहा है ना, ये सारी ज़्यादातर जो है ना 640 और 480 ट्रैक्टर बहुत ज़्यादा पाया जाता है, क्योंकि हमारे एरिया में 640 और 480 640 99 मॉडल एक है 18 मॉडल 480 इसकी परफॉर्मेंस। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करें ना सारे भाई ठीक ठाक हो सकते खैर खरीत हो माशाल्लाह। आज जो एतबार है यहाँ पे 640 ट्रैक्टर हल वगैरह, आज इसका डेमो वहाँ चेक कराने हैं कि किस तरह 640 99 मॉडल की छिकाई है और किस तरह जिमी की पट करेंदा, तो जिमी की कंडीशन है, जिमी किस किस्म की हार्ड है या नरम है, वो इस वीडियो में सारा डिटेल ना। ये जो मैं खड़ा हूँ ये तकरीबन बन है 40 कनाल तो ज़्यादा ही है, शायद 640 ट्रैक्टर आ रहा उन्हें 99 मॉडल है, तो इसकी परफॉर्मेंस वहाँ चेक कराने हैं। माशाल्लाह चेक करो तुसी किस तरह जिमी दी पट कर रहा, आड़ कितनी है, तकरीबन दो गिट, तकरीबन 2 गिट गहरी आड़ जा रही, ज़बरदस्त, बहुत ही ज़बरदस्त मिट्टी रेतली जी है, बहुत हार्ड मिट्टी नहीं, दरमियानी जी मिट्टी है, ज़मीन इतनी सख्त नहीं, बड़ा ज़बरदस्त माशाल्लाह अच्छी पटकार है, अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे। हमारे एरिया में ज़्यादातर जो है ना 640 और 480 ट्रैक्टर बहुत ज़्यादा पाया जाता है, क्योंकि हमारे एरिया में 640 और 480 ट्रैक्टर ज़्यादा कामयाब है। हमारे एरिया में ये 85 ये वाले ट्रैक्टर बहुत कम हैं, ये ट्रैक्टर हमारे एरिया में इतने ज़्यादा कामयाब नहीं हैं, क्योंकि हमारे जो एरिया है ये कोई हमवार नहीं है, ये अप डाउन ज़्यादा ज़मीनें हैं, इस वजह से ये ट्रैक्टर इस तरह समझें जिस तरह वो पंजाबी में कहावत है ना धरंगा टाइप, ये धरंगा टाइप ट्रैक्टर होते हैं, इन्हें कुछ नहीं होता, जिधर मर्ज़ी खड्डा हो जंप हो कुछ भी नहीं होता। जो 85 होते हैं ये वाले ट्रैक्टर, ये बहुत बारीकी से और साम के चलाने पड़ते हैं, इनकी इतनी ज़्यादा कोई नहीं होती, ये काम भी हमारे एरिया में बहुत कम निकालते हैं, तो हमारे एरिया में इससे ज़्यादा रेकमेंड, इससे ज़्यादा पसंद किया जाता है इस ट्रैक्टर को 640 480 फीट को। ओ माशाल्लाह चेक करो, बड़ा वड्डा टोका, बहुत वड्डा, ये बन तुहानू अगे भी मैं दस्या कि तकरीबन 40 कनाल तो ज़्यादा है। ये वीडियो में तो छोटा सा बन नज़र आ रहा है, ये बहुत बड़ा बन है, इसको यहाँ आने तक कम से कम 1-2 मिनट लग जाता है। इस जगह पे इससे पहले इस बन में तकरीबन टाइम लगता है जी 9 से 10 घंटे, अभी तक ये तकरीबन 3-3.5 घंटे लगा चुका है ट्रैक्टर, अभी तक इतनी हाल चली है। ये इधर मेरी भैंसें चल रही हैं, ज़मीन बारिश की वजह से काफ़ी नरम है, इधर घास भी काफ़ी ज़्यादा हद तक हो गया था, अभी थोड़ा सा अर्सा है तकरीबन 2-3 मंथ, उसके बाद फिर इधर जमा सरें कणक, ये इन चीज़ों का सीज़न आ जाएगा, इसलिए ये ज़मीन कल्टी हो रही है। माशाल्लाह कितना प्यारा व्यू, बड़े प्यारे बादल बने हुए हैं। मैंने कहा कि आज वाला व्लॉग जो है ये उर्दू लैंग्वेज में बना दें, वो पिछला भी उर्दू में बनाया था, लेकिन
आगे फिर मैं उर्दू भूल ही गया था कि उर्दू भी बोलनी है, फिर मैंने पंजाबी शुरू कर दी थी। ये देखें गंदम का नाड़, ये वाला, ये अभी तक इसकी मुद्दत ख़त्म हो गई है। ये आप बिल्कुल सिर्फ हाथ लगाएं तो ये ख़त्म हो जाता है, मतलब ज़मीन से जुदा हो जाता है बिल्कुल। बारिशों और धूप की वजह से ये ख़त्म हो गया है। ज़मीन काफ़ी वतर में है, देखें ना, गिल्टियाँ बन रही हैं। इस तरफ आज फिर बदल बने हुए हैं, मेरे ख्याल में बारिश का प्रोग्राम है। माशाल्लाह ज़बरदस्त मौसम। ये देखें ना, इसमें ये पहाड़ कितने प्यारे आ रहे हैं। ये देखें जी भैंस का चरना। इसकी मैंने रस्सी उतारी हुई है क्योंकि ये भाग जाती है, उधर बंधी हुई है। इस जगह पे ज़मीन जो है ये काफ़ी हद तक गिली है, बाहरी है, मतलब इधर पता नहीं हल चलेगा या नहीं चलेगा, इस बात का मुझे पता नहीं है। काफ़ी ठंडी हवा चल रही है। अब ये इधर देखें बिजली की तारें, इस बन के सेंटर में ये देखें ये खंभा लगा हुआ है बिजली का, ये वाला। ये निचले एरिया की तरफ इधर सप्लाई जा रही है, नारक, पिंड, हराज, और ये वाली सप्लाई जा रही है। वो जो खंभा आपको सामने नज़र आ रहा है वो वाला, ये पिंड, हराज, नारक की तरफ जा रहा है, ये वाला। अब हवा काफ़ी हद तक तेज़ हो गई है, बहुत ही प्यारी प्यारी ठंडी हवा अब तेज़ चल रही है। जो उस तरफ मीठी मीठी तपश दे रहा है सूरज। हवा देखें, ये दरख्तों में दरख्तों की तरफ कैमरा किया तो आपको पता चलेगा कि हवा चल रही है या नहीं, या इसमें शोर शराबा आपको बता रहा होगा। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा व्यू, बहुत ही प्यारा मौसम। ये है जी बन, इसकी निचली साइड पे ये है एरिया। ये जो आपको नज़र आ रहा है ना, ये सारी कूंदर है। ये एक कुदरती सुगात है, ये कूंदर इसे कहा जाता है। अगर जनाब एक ट्रैक्टर है तो हूँ जनाब माशाल्लाह इसे एक और ट्रैक्टर आ गया, दो ट्रैक्टर हो गए। एक वो पिछे है 640 99 मॉडल, एक है 18 मॉडल 480। इसकी परफॉर्मेंस वहाँ चेक कराने हैं। माशाल्लाह ज़बरदस्त अच्छी परफॉर्मेंस। दूजे वाला आ रहा इन दिनों शुगल मेला तो नहीं लगा रहे क्योंकि मुहर्रम अल हराम का महीना है, इसमें एहतराम करना चाहिए सबको। तो इंशाल्लाह थोड़े दिनों तक आपको नए फ़न के साथ, नए शुगल के साथ मिलेंगे। हमारी एक टीम है, एक ग्रुप है, क्योंकि हमारी पहले भी एक वीडियो अपलोड हो चुकी है, आपने देखी है तो ठीक, नहीं तो दोबारा देख लीजिएगा। तो इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा हमारी वीडियो का। और भी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, इतनी मेहनत करते हैं। हाँ जी दोस्तों, आज की वीडियो ऐसा ही करते पे एंड इंशाल्लाह उम्मीद करें आज की वीडियो अच्छी लगी होती है। अगर साड़ी वीडियो अच्छी लगी तो साढ़े चैनल है सब्सक्राइब करो तो नाल लाइक करो। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख़ास ख्याल रखिएगा।
आज लाजमी बताइएगा कि उर्दू वाला व्लॉग आपको कैसा लगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, लव यू, बाय।